अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अज असीं तुहानूं 30 फुट के मीनार के पायां की बन करके दसांगे। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले नंबर पर असीं 30 फुट के मीनार की हाइट है साडे दी। थल्ले असीं पायां वाली जिहड़ी उत्ते स्लैब लगदी है वो असीं बजरी की सरिया पा के बना के रखी है तैयार करके। ठीक है, मीनार के पाए उस तरह तो 8 लगते हैं, पर असीं तुहानूं 6 पाए ला के दिखावांगे। ठीक है, थल्ले असीं बनाई है 18 इंच की स्लैब चौड़ी। वो असीं गुलाई की चैक की, गुलाई चैक करके वो लंबाई चैक की 18 इंच टेप का निशान ला के पैप तो पैप की फमैश कढ़ के आदे ला के निशान उत्ते सीधी आप गड्डी कढ़ के पलकार नाल आ तुहाडे कोल पलकार है, पलकार नाल निशान लाया। निशान ला के उस तो बाद आ वंड चैक की, चैक करके साढ़ा तकरीबन 9.25 इंच का पल्ला एक बनया। ठीक है, ये पल्ला बना के असीं निशान लाते आ। निशान साढ़े 1 2 3 4 5 6 असीं 6 पाए वाज़ा कराने ने, 6 पाए साढ़े लग गए। ठीक है, हुण असीं तुहानूं इहदी ला के चुनाई उस तो बाद 6 पाए तुहानूं खड़े करके साल करके ये दसांगे। ठीक है, अगले स्टेप च तुहानूं दसदे हैं कि वंड किस तरह की इंच टेप हर चीज़ साढ़ा 9.5 इंच का पल्ला निकलिया। ठीक है, अगर साडी वीडियो अच्छी लगी हो लगे तुहानूं पसंद आवे लाइक करें, शेयर करें, सबसक्राइब करें जी। अच्छा जी, वंड करके पायां दी 6 पायां दी। ठीक है, आज 9 इंच लाई चनाई ला के हुण तुहानूं पाया लाउण दा तरीका दसदे हैं। नीरू तुसीं बना लैना, नीरू तुसीं इहनूं भर लैना। ठीक है, जिन्ना तुहाडा नीरू लगदा ना इहदे विच ये सारा तुसीं भर लैना, इदां ठोस कर लेना। आ तुसीं नीरू लिया भर इहदे विच हुण तुसीं आ पाया है, ये साइड वेख लैनी साफ साइड जिहड़ी ना उत्ते करके इत्थे ला देना। पाया खड़ा करके आही नीरू जो विचों निकलिया ना जाफी नीरू इन्हें इत्थे ला लेना। ठीक है, इनू ला के इत्थे का बराबर कर लेना। नाला सुक्का नीरू रख लेना जी, सुक्का नीरू लाजमी रखना, क्योंकि तुसीं वो लाओगे गिले नीरू नाल तुहाडा कम ढिलकदा रहेगा। सुक्का नीरू ला लेना तुसीं बैक साइड भी ते फ्रंट भी। ठीक है, ला के इनू माड़ा उठा देना, उठा के इहदी साइड साइड करनी, फ्रंट साइड करनी। साइड साल होगी। फ्रंट साइड होगी। ठीक है, इन तुसीं इत्थे पक्का कर लेना। ये फ्रंट साइड जे मड़ दी इन्हें इत्थे तुसीं पक्का करके सुक्का नीरू ला लेना वा, अंदरों भी ते बाहरों भी नीरू ला के पाए सारे मुकम्मल करके आ तार जिहड़ी इनू लाजमी मार के फिर इहदी साल परफेक्ट कर देनी है, क्योंकि पाए दी थल्लों घसाई पैनी, जेह्ड़े अंदर बाहर थोड़े बहुते पाए इकट्ठे हो जाने, एक साल दे विच हो जाने थल्लों। वो फिर तुसीं साइड साल ते फ्रंट साइड चेक करके ते बाकी तुहानूं नैक्सट पार्ट दे विच दसदे आ एंड वाला पाया ला के। इत्थे अपने 6 पाए मुकम्मल हो गए ने।
ठीक है, नीरू ला के सुक्का ला के साल करती है, साल करके ये ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਤਾਰ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਤਾਰ ਇਹ ਤਾਰ ਮਾਰਨੀ ਆਪਾਂ, ਤਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਚਾਰਜ ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਨੀਰੂ ਦਾ ਲੇਪ ਕਰ ਦੇਣਾ। क्या तो अपने पाए सुबह तक जोड़े अपने 10 तो 12 घंटे अपन देना टाइम ये लोया हो जाए, क्योंकि सुबह आके उत्ते सरिये की बनी हुई ना बजरी की सरिये की बनी स्लैब आप ये रखना है। ये अपने डाटा लगनिया ने, ये अपना हो गया मुकम्मल स्टैप डाटा वाला। ठीक है, भाई मुकम्मल हो गए ने। बाकी अगला पार्ट नैक्सट टाइम। वीडियो अच्छी लगी फॉलो करें या लाइक करें शेयर करें। खुदा हाफिज़।